नमस्कार दोस्तों, आज हमारे पास है कैप्सूल ऑप्टिमॉक्स 500। इसके कंटेंट की बात करें तो इसमें एमोक्सिसिलिन ट्राईहाइड्रेट 500 mg है, जो कि 10 टैबलेट की पैकिंग में आता है। ये एक एंटीबायोटिक दवाई है, जो कि इसके यूज़ की बात करें तो वो यूटीआई, ईयर इन्फेक्शन, टॉन्सिलाइटिस, खांसी, कफ और टाइफाइड में दिया जाता है। इसके डोज की बात करें तो वो अपने डॉक्टर के हिसाब से, ज़रूरत के हिसाब से दिन में 2 या 3 बार दिया जाता है। इसकी साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो इससे कई लोगों में डायरिया और स्किन रैशेस का प्रॉब्लम आता है।